शेरू, एक ग्रे रंग का स्मार्ट बिल्ली, और मिट्टी, एक वाइट मासूम बिल्ली, एक छत पर शादी के बाद रहते थे। दोनों ने मोहब्बत से घर बनाया, हर शाम साथ बिताई। मिट्टी एक वफादार पत्नी थी, हर पल शेरू का इंतजार करती। लेकिन शेरू बदल गया। अब वो रात को कहकर निकलता, मैं चूहों का पीछा करने जा रहा हूँ, और छुपके से एक और बिल्ली, ज़ारा से मिलता, एक स्टाइलिश और चंचल बिल्ली। मिट्टी ने जब शेरू को ज़ारा के साथ देखा, उसका दिल टूट गया। उसने कुछ नहीं कहा, सिर्फ चुप रही। शेरू वापस आया, पर अब मिट्टी उस छत पर अकेली थी, दिल में एक ही सवाल के साथ, जिसने शादी का वादा किया वही बेवफा कैसे बन गया। मिट्टी अब चुप रहना नहीं चाहती थी। उसने शेरू की तरफ देखा और कहा, बेवफा पति से ज्यादा तकलीफ उस वफादार दिल को होती है जो झूठ पे जीता रहा। शेरू कुछ कहना चाहता था, पर मिट्टी जा चुकी थी। उसने अपना लाल रिबन छत पर छोड़ दिया, उस बंधन की निशानी जो अब टूट चुका था। अगले कुछ दिन शेरू अकेला रहा। न ज़ारा थी, न मिट्टी। तब उसे समझ आया, प्यार सिर्फ रूप से नहीं, विश्वास से बनता है। मिट्टी ने एक नई छत चुनी, एक अकेलेपन की, लेकिन इज्जत भरे जीवन की। अब वो दूसरी छोटी बिल्ली को सिखाती थी, अपने दिल से वफादार रहना सीखो, किसी और से पहले। शेरू दूर से कभी कभी उसे देखता, पर अब मिट्टी के दिल का दरवाजा बंद हो चुका था। कहानी अब दर्द से नहीं, खुद से प्यार करने से लिखी जा रही थी। मिट्टी अब सिर्फ एक नाम नहीं, एक पहचान थी। उसके साथ छोटी छोटी बिल्ली पत्नियां अपनी जिंदगी संवारने लगी थी। उसका दिल अब भरा हुआ था प्यार से नहीं, आत्मसम्मान से। एक दिन एक छोटी इंजर्ड बिल्ली उसके शेल्टर के बाहर मिली। मिट्टी ने उसे उठाया, दवाई दी, प्यार से जगा दिया। तभी पीछे से शेरू की आवाज आई, वो मेरी बेटी है, ज़ारा मुझे छोड़ गई थी, और इससे भी। मिट्टी ने पल भर शेरू को देखा। पहले जैसा गुस्सा नहीं था, पर कोई प्यार भी नहीं। इस बार मैं मदद कर रही हूँ, माफी नहीं दे रही, मिट्टी ने कहा, साफ लेकिन नरम। शेरू आंखों में आंसू लेकर बैठ गया, माइनस इस बार अपने लिए नहीं, अपनी बेटी के लिए। जिंदगी ने एक नया मोड़ लिया था। शायद माफी कभी न मिले, पर जिम्मेदारी शुरू हो गई थी। मिट्टी ने शेरू की बेटी चिंकी को अपने शेल्टर में रख लिया। उस छोटी सी बिल्ली में उसने अपना ही टूट चुका दिल देखा, मासूम लेकिन दर्द से भरा। शेरू रोज आता, चुपचाप दूर बैठता। न कोई उम्मीद, न कोई मांग, सिर्फ एक बाप जो अब पछतावा नहीं, जिम्मेदारी जी रहा था। एक दिन मिट्टी ने कहा, चिंकी तुम्हारी है, पर ये जगह मेरी। शेरू ने सिर झुकाया, उसने माफी नहीं मांगी, क्योंकि अब उसे पता था, कुछ जख्म माफी से नहीं, बदलाव से भरे जाते हैं। मिट्टी और शेरू एक ही छत पर थे, पर अलग राहों के मुसाफिर बन गए। बीच में चिंकी थी, एक नई पीढ़ी जिसे प्यार और सच्चाई दोनों मिल रहे थे। कहानी खत्म नहीं हुई, बस एक नए दर्द और एक नए सुकून के साथ जीना सीख गई। मिमी एक पुराने महल की छत पे बैठी थी, चांद देखते हुए। मियो छुप छुप के उससे देखता। एक रात दोनों की नजर मिली, और फिर बस दिल जुड़ गए। तब से हर रात दोनों मिलते, दूध चुरा के पीते, कभी कभी एक दूसरे को छेड़ते। फिर आया राजा, एक बुरा बिल्ला, दूसरे एरिया का टॉमकैट, जो मिमी को चाहता था। उसने मिमी के परिवार को धमकी दी, या तो मिमी इस एरिया से चली जाए, या मियो की जिंदगी में कभी खुशी ना आए। मियो ने सुना, लेकिन मिमी को कुछ नहीं बताया। मिमी छत पे आई। मियो वहां नहीं था। हर रात हर दिन उसने इंतजार किया, लेकिन मियो कभी नहीं आया। मियो दूसरे शहर चला गया था। सालों बाद थका हरा मियो वापस आया। छत पुरानी थी, लेकिन मिमी वही बैठी थी, अब थोड़ी बुद्धि, लेकिन आंखों में वही इंतजार। मिमी ने उसके रेड रिबन को देखा, और बस खामोशी में उसका सिर अपनी गर्दन पे रख दिया। और फिर दोनों ने एक साथ उसी छत से खुद की अपनी जान दे दी। आज भी यूएस पुरानी छत पे कभी कभी लोग कहते हैं, दो बिल्ली के साए एक दूसरे के साथ झूमते हैं।